आज हमारे पास एक ब्लूटूथ स्पीकर का ये बोर्ड खुला हुआ आप देख सकते हैं, जिसमें कि इसकी कनेक्टर जो है बिल्कुल डैमेज हो चुकी है। देखिए कस्टमर ने किस तरीके से इसे मतलब यूज़ करने पर ये डैमेज हो गया, बाहर ही आ चुका था, टूट कर अलग हो चुका था। तो आज हम इसे किस तरीके से सेट करेंगे, जो कि हमारा देख सकते हैं आपकी प्रिंट ही बिल्कुल ही उखड़ चुका है और बिल्कुल ही प्रिंट नहीं है। तो इसके लिए हम ब्लेड से स्क्रैच करना चालू करते हैं। साइड में हम स्क्रैच कर लिए हैं और देखिए हमने जो बैक साइड में हमें जहाँ देखिए ग्राउंड है हमारा उसी से लगा हुआ, इसको भी स्क्रैच कर लेंगे। किस तरीके से इसे कनेक्ट करके जब इशू आए तो आप भी किस तरीके से इसे बना सकते हैं, तो इसके लिए हमने ये वीडियो बनाया और कुछ वीडियो हमारे कट भी हुए हैं। तो आप वीडियो देखिए किस तरीके से हमें हर लाइन को जोड़ा जाए और डिलीवरी की लाइन को भी हम बरकरार रख सकें। तो ये जैसे आप छोटा सा पॉइंट ये कि हमारे लेडी का लाइन जो कि आपको ध्यान रखते हुए लगाना है, तब का लाइन मिस हो जाना है तो दिक्कत होती है। लेडी जब आप चार्ज में लगाएंगे लेडी आपका नहीं निकल पाएगा। तो चलिए अब हम स्केच को कसते हैं और हमें ग्रीस लगाने की ज़रूरत है। पहले ग्रीस लगा के हम शोल्डर बना लेते हैं। हमें जंपर बनाना है, ये ग्राउंड के पास हो सकता है उसमें हमें यूवी लाइट से हम कवर करेंगे। फिर इसको ये पहले हम सारे जगह पे पेरेंट में जितनी भी हमें बनानी है सारे जगह शोल्डर लगा चुके हैं, तो हम जंपर वायर ले चुके हैं और इसे जंपर जिस तरीके पे हमें लगाना है उसकी तरफ से हम उसे जमा कर थोड़ी सी दूर करके कट कर लेंगे, ताकि हम जंपर करने में बाद में आसानी हो। तो देखिए हमने किस तरीके से इसे सोते हुए घुमा के आगे कर लिया है। चलिए कट करते हैं इसे। हम कट करने के बाद इसे साफ़ करते हैं। साफ़ करके हम यू डालेंगे। तो सबसे पहले हम क्लीनर से अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद हम यूवी ग्लू डालेंगे। हमारा वो साफ़ हो चुका है। अब हमें यूवी ग्लू डालने की ज़रूरत है। यूवी ग्लू देखिए आपको फाइकल के मात्रा में डालना है, ज़्यादा आपको नहीं डालना है। यूवी ग्लू ज़्यादा डालने से आपको जो है आपका सही से आपको कवर्ड नहीं होगा। तो कवर्ड सही से रखने के लिए आपको यूवी ग्लू लिमिट में डालना है। चाहिए हमें यूवी ग्लू होगा। और हमारे कुछ वीडियो कट हो जाने के कारण से हम कनेक्टर को आपको पूरी तरीके से एक्सपेक्ट नहीं दिखा पा रहे हैं। एक वायर लेना है आपको जो लोहे की हो पतली सी, और किस तरीके से देखिए ऊपर से जोड़ देना है ताकि आपका कनेक्टर दोबारा जल्दी ना बाहर उखड़ के आ जाए। और कनेक्ट चार्ज में लगाते हैं और LED देखिए हमारा रेड LED जलने लगा है। तो इस तरीके से हमारा बोर्ड तैयार हो चुका है। अब हम इसे फ्रेम में सेट करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से हमारा जो स्पीकर है वो किस तरीके की वर्क कर रही है और कैसा चल रहा है। स्पीकर को फटाफट से हम सेट कर लेंगे। सेट करने से और दोबारा हम आपको दिखाएंगे कि कैसा हमारा स्पीकर की जो RGB जो इसमें लाइट दी हुई है कैसी चल रही है और चार्ज ज़्यादा हो रहा है। तो नट भी लगा लेते हैं हम। हमें फ्रेम में बैठा लिए है, नट को लगा लिया जाए। नट को लगाने के बाद हम फ्रेम को चार्ज में लगा के देखेंगे कि हमारा देखिए आगे का भी जो लोहा का जाली होती है इसे हमने लगा रहे हैं ना। और इस पर लगाने के बाद जो साइड में फ्रेम होता है लॉक्ड, इसे लॉक्ड कर लेना है आपको प्रेस करके दोनों साइड से। और इसके बाद चले हम चार्ज मोशन लगाते हैं। हमारा केबल केबल को लिया जाए और हमारा पीछे साइड में कनेक्ट कर रहा है उसमें लगाया जाए और देखते हैं हमारा चार्ज परफेक्टली आने लगा। तो ऑन करते हैं, देख सकते हैं हमारा लग नहीं लगा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।